अब्दुल हसीब भाटकर साहब से दरख्वास्त करता हूं कि वो यहां आए और इस उनवान पर हमारे सामने अपना खिताब रखें। अब्दुल हसीब भाटकर साहब। نحمد صلی اللہ علیہ رسول کریم وعلی علیہ وصحاب اجمعین اما بعد فقال اللہ تعالی فی القران المجید اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون۔ اسٹیج پہ تشریف فرما ذمہ داران معزز بہنوں بھائیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مجھے آپ کے سامنے جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ نشے کا ناش اور دیش کا وکاس اس کے تحت کچھ باتیں رکھنی ہیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ نشہ جو ہے جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی اس میں انسان کو انسان اس کی عقل کی وجہ سے کہا جاتا ہے، اور اگر ہم دیکھیں کہ جب انسان نشہ کرتا ہے تو سب سے پہلے وہ اپنی اس عقل ہی کو کھو دیتا ہے، اور انسان کے جو اصل اس کو اسیٹ تھا اسی کو وہ گوا دیتا ہے، اور اسی کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ پھر اس کو یہ ہوش نہیں رہتا کہ وہ اپنی ماں کے ساتھ کیا تعلق رکھ رہا ہے، وہ اپنی بہن کے ساتھ کیا بیہیو کر رہا ہے، دوسری سوسائٹی کے ساتھ کیا بیہیو کر رہا ہے۔ تو یہ اتنی بری چیز ہے، اور اس کا اندازہ آپ اس طرح لگائیے کہ آج 74% جو فیملیز ہیں ہمارے یہاں ہندوستان میں اس میں کا ایک آدمی نشے میں مبتلا ہے، اور دوسرا جو سب سے چیز آتی ہے وہ یہ جیسا آپ نے سنا کہ ہر روز اس نشے سے بیمار ہونے کی وجہ سے ایک آدمی کی ڈیتھ ہو رہی ہے۔ یہ جو صورتحال ہے یہ آج سے پہلے اگر آپ دیکھیں تو یورپ امریکہ یہاں پر بڑے بڑے ہم نشے کی چیزیں سنتے تھے، لیکن آج آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہی وہ نشے کے نقصانات تھے کہ ایک وقت وہ آیا کہ ان کو ٹیلنٹ ایشیا سے لینا پڑا، اس وجہ سے کہ وہاں کے بیشتر لوگ اس کے عادی ہو گئے تھے۔ لیکن آج صورتحال یہ ہے کہ یہ نشے کا جو پورا مافیا ہے، مارکیٹ ہے، اس نے اپنا پورا اصل ٹارگیٹ اور فوکس ایشیا کو کر دیا ہے، اس میں ہندوستان سب سے پہلے ہے، اور یہاں کی یوتھ جنریشن ہے اس کو وہ اس راہ میں ڈال کر اپنے اسی مطلب طرح لے جانا چاہتا ہے جیسا یورپ اور امریکہ میں جو نوجوانوں کی صورتحال ہو گئی۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری یوتھ جنریشن جس طرح اس کی طرف لپک رہی ہے، یہ ہماری دیش کے وکاس کے لیے بھی، ایک خاندان کے لیے بھی، کہ جو ایک ماں اور باپ کا سپنا ہوتا ہے اس کا بچہ، وہ اس کے لیے بڑی الارمی نشانی ہے۔ میں دو واقعہ آپ کو بتاؤں کہ یہ نشہ کس طرح ایک محبت کے رشتہ جو ماں اور باپ کا ہوتا ہے اس کا تک لحاظ انسان اس نشے میں نہیں کرتا۔ ایک لڑکے کو جب نشے کا ایڈکشن ہوا تو اس نے اپنے باپ سے پیسے مانگے، اس کے باپ نے اس کو جب پیسے نہیں دیے تو وہ گھر میں توڑ پھوڑ کرنے لگا، گلاس توڑ دی، کانچ توڑ دی، تب بھی باپ نے نہیں دیے تو وہ کچن میں جا کر اپنی ماں کے گلے پہ چھری رکھ دی اس نے۔ یہ میں کوئی فلم کی آپ کو وہ نہیں بتا رہا ہوں، یہ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ ایک حقیقت ہے جو چل رہی ہے معاشرے میں۔ اب جب اس کے باپ نے وہ دیکھا تو کانپنے لگا باپ، اور اس کے آگے ہاتھ جوڑ کر یہ بولنے لگا کہ بیٹا سوچ تیری ماں ہے، لیکن وہ کہہ رہا تھا کہ جب تک تم مجھے نہیں دو گے ورنہ میں یہ چھری اس کے گلے پہ چلا دوں گا۔ باپ نے مجبور ہو کر اس کو پیسے دے دیے۔ آخر کیا چیز تھی کہ ماں اور بیٹے کے اس رشتے کو وہ نہ سمجھ سکا؟ یہ نشہ ہی تھا۔ دوسرا ایک واقعہ سائن ہاسپٹل کا ہے، ایک باپ کا وہاں ڈیتھ ہوا تو اس کا نوجوان لڑکا زور زور سے ہنسنے لگا، تو لوگ کہے کہ باپ کی موت پر تو روتے ہیں، تم ہنس رہے ہو؟ تو بولتا ہاں مجھے خوشی ہوئی کہ ہمارے گھر سے چلا گیا، اس لیے کہ جب یہ نشہ کر کے آتا تھا تو میری ماں پر جو ذاتی اچار کرتا تھا ہم اس کو برداشت نہیں کر پاتے تھے۔ یعنی آپ سوچئے، ماں باپ ہر رشتے کو اس نشے نے کیا کر دیا، اس طرح ختم کرنے کے در پہ ہے۔ تو ایسا میں کیا ہم اپنے دیش کا بھی وکاس کر سکتے ہیں جب پوری یوتھ جنریشن، ایک خاندان پریشان حال ہو، اور وہ سوسائٹی جب اس طرف آگے بڑھے؟ تو یہ چیز آخر ہم کو یہ سمجھنی ہے کہ آخر کیوں یہ جو بڑا مافیا، آپ جانتے ہیں تین بڑے بزنس انڈسٹریز جو ہیں
पैसे कमाने की पोर्नोग्राफी उसके बाद एक नशे की इंडस्ट्री है। बड़ी बड़ी वॉर्स के पीछे अफगानिस्तान और उस तरफ यही माफिया रहा है जिसने मतलब इस नशे को प्रमोट देने के लिए सब काम किए हैं। लेकिन आज देखिए कि अगर हम देश का विकास चाहते हैं, हम चाहते हैं कि एक खानदान में वो बच्चा सही लाइन पर आगे बढ़े, तो सबसे जरूरी यह है कि हम देखें कि आखिर वो क्या रीजन है जिसकी वजह से नशे की तरफ नौजवान नस्ल जा रही है। उसकी सब पहली वजह जो सर्वे में बताई जाती है कि वो खानदान जिसमें पेरेंट्स के डिस्प्यूट ज्यादा होते हैं वहां बच्चा नशे की तरफ तेजी से चला जाता है। इसलिए कि उसको मोहब्बत की जो शेयरिंग घर में मिलनी चाहिए, वो घर में आकर अपने आप को क्या समझता है कि मैं यहां पर तनाव महसूस करता है। अब वो बाहर जाकर उस सुकून को तलाश करता है और वो सुकून दोस्त उसको किसमें बताते हैं, नशे में बताते हैं। फिर आप दूसरा देखिए कि ट्रेंड का शिकार हो जाता है, जो वो कॉलेज लाइफ आज तो सातवीं छठी से मामला शुरू हो गए, सिगरेट जो होती है उसको जो सिगरेट ना ले तो लोग कहते हैं कि तो स्मार्ट नहीं है। उसे ये बताना चाहिए कि जो सिगरेट नहीं पीता वो स्मार्ट है, जो सिगरेट का गुलाम बन गया वो कहां स्मार्ट है। और ये एडिक्शन में कैसे बदलता है, जब इंसान इसको अपने पहला जो कष्ट लेता है कोई भी नशे का, तो वो जो माहिर नफ्सियात डॉक्टर साजिद जो आज यहां भी मौजूद नहीं है, उन्होंने एक बात ये बताई कि जब पहला नशा इंसान करता है तो जिस तरह एक सेक्सुअल काम करने में इंसान को जो लज्जत आती है उससे कई गुना ज्यादा नशे में लज्जत आती है। यानी इंसान का जो डोपामाइन लेवल होता है वो इतना बढ़ता है कि इंसान को ऐसा लगता है कि मैं किसी और दुनिया में चला गया। अब उसके बाद जैसे ही उसका असर खत्म होता है वो फिर दूसरी की तरफ लपकता है और फिर वो एक ऐसी दौड़ की तरफ बढ़ता है कि उसका ब्लड हर बार एक और इंप्रूव करके या और एक बढ़ाकर उसका तकाजा करता है और फिर वो सिगरेट नहीं उसके आगे के नशे की तरफ एडिक्शन की तरफ बढ़ता चला जाता है। और ये सूरत हाल नशे की जो होती है उसके नतीजे में आप देखिए कि फिर वो कौन कौन से जराइम जो हम देश में देखते हैं नहीं हो रहे हैं। आप रेप केसेस को देख लीजिए, चाहे दिल्ली के हो चाहे जितनी जगह के हो, उसके अंदर बड़ी वजह यह आएंगी कि करने वाला होश में नहीं था, वो नशे में था। चोरी के वाकयात देख लीजिए, कत्ल के वाकयात देख लीजिए, यानी पूरी समाज में जो नाश होता है वो किस वजह से होता है, इस नशे की वजह से होता है। और सबसे बड़ा हमारे लिए ये अलमिया है कि हम खुद उस प्रोडक्ट को ये बोलकर प्रमोट करते हैं कि हाँ इसको पियो, मगर ये चीज क्या है, आपके लिए इंजीरियस टू हेल्थ है। अजीब सूरत हाल ये है कि जिस चीज को हम समझते हैं कि ये गलत है लेकिन उसको खुद हम प्रमोट करने वाले होते हैं। तो इस तरीके से हम पूरी हमारी इस हिंदुस्तान की तमाम इंसानियत को कहां धकेलना चाहते हैं। ये इसी नशे के बारे में मैंने जो आपके सामने कुरान का वर्जन पढ़ा उसमें एक बात दूसरी आयत में जिस इंसान को अल्लाह ने बनाया वो ये कहता है कि देखो ये नशा तुम्हारे आपस में झगड़ा करने का सबब बन जाता है। और आप देखिए कि अगर हम ये चाहते हैं कि हमारी सोसाइटी में अमन हो, हम ये चाहते हैं कि कोई भी विकास बिना अमन के हो सकता है, लेकिन आप देखिए जो लोग मॉब लिंचिंग के नाम पे, जो लोग दूसरे बहुत सारे ऐसे काम राइट्स के वक्त करते हैं, उनको आप जानते हैं ये पूरी थ्योरी है कि उनको नशे करके भेजा जाता है। इसलिए कि इंसान तो इंसान को मारने से अकल और होश की हालत में कभी ये काम नहीं कर सकता, तो ये नशा इंसान को कहां से कहां ले चला जाता है। तो ये जो सूरत हाल हम लोगों ने पैदा कर दी और इसके लिए जो सिंडिकेट है जो इसको प्रमोट कर रहा है उसके मुकाबले में आप देखिए कि जो लोग इसको गलत समझ रहे हैं उनकी आवाज कितनी कम है, वो मिले हुए भी नहीं आपस में कि किस तरह उसका मुकाबला कर सके। ये तो एक बड़ा इंटरनेशनल रैकेट है जिसके लिए एक पूरी कुव्वत के साथ उसको रोकने की जरूरत है। लेकिन जो हमारे हाथ में है, जो एक हम अपनी समाज और सोसाइटी में कर सकते हैं इसको रोकने के लिए, वो कम से कम हमको क्या करना चाहिए इस नशे के ताल्लुक से जरूर करना चाहिए। सबसे पहली बात देखिए, मैं वालिदैन को एक बात कहूंगा कि नशे में इंसान, जब हम लोगों ने इस मामले में सर्वे किया था कि भाई ये नशे में जाने वाले बच्चों को बचाया कैसे जाए, तो साइकेट्रिस्ट ये कहते हैं कि जो एडिक्टेड अगर हो गया तो उसके वापस आने के इम्कान 5% होते हैं। उसकी वजह यह है कि अगर उसको रिहैब में भी डालेंगे आप, तो जब वो रिहैब से वापस आता है तो वो उसी माहौल में जाता है जहां ये सब चीज हो रही है,
और फिर पहले से ज्यादा तेजी से वो उसकी तरफ बढ़ जाता है। तो रिहैब सेंटर में भी आप देखिए कि उनको टेपरिंग डोज के जरिए करते हैं, लेकिन नशे को रुकाने के लिए जो उसके खुदा से उसको मिलाना चाहिए वो काम वहां नहीं हो पाते। दरअसल नशे को रोकने के लिए जहां मेडिकेशन की जरूरत है तो वहां उसकी विल पावर को भी बढ़ाने की जरूरत है। और ये विल पावर इंसान को जब तक अपने खालिक से न जुड़े, उसको ये एहसास ना हो कि इसके बाद मर के मुझे एक दिन जवाब देना है, वो कभी ये चीज उससे नहीं दूर हो सकती। तो ये तो रिहैब का हाल है। लेकिन हम, उसने कहा कि आप एक कोशिश जरूर कीजिए जिसके जरिए आप ये जनरेशन को नशे से रोक सकते हैं। वो ये है कि नशे के कुछ इनिशियल सिम्टम्स होते हैं। जब बच्चा नशे की तरफ बढ़ता है तो वालिदैन का मसला ये रहता है कि वो ये समझते हैं कि मेरा बच्चा ये नहीं कर सकता, उनकी ये ख्वाहिश होती है। लेकिन वो ये नहीं देखते कि जिस सोसाइटी में जा रहा है, जहां हर जगह ये चीज फैली है, तो ऐन मुमकिन है कि मेरा बच्चा उसका शिकार हो जाए। तो उसके लिए जरूरी क्या है कि कुछ अलामतें हैं जो साइकेट्रिस्ट बताते हैं जिसपे वालिदैन को तवज्जो देनी चाहिए कि बच्चा एक तो टीनेज में उसमें कुछ तब्दीलियां होती हैं और एक नशे के लेने के नतीजे में उसके अंदर कुछ तब्दीलियां आती हैं। जब इनिशियल लेवल पर वो नशा देता है तो यह आएगा कि पहले के मुकाबले में जो आम रूटीन में वो सोता था उससे बहुत ज्यादा सोना शुरू करता है। दूसरी बात यह आती है एग्रीवेशन, मतलब बात बात में क्या करेगा, गुस्सा बहुत करेगा। फिर आप देखिए कि जब उसके आप कपड़े धोते हैं तो आप थोड़ा सूंघ लिया कीजिए, क्योंकि वो कोई भी चीज नशे की करता है कहां रखेगा, पॉकेट में रखता है। जब आप वो सूंघेंगे तो आपको एहसास होगा कि कुछ तो गड़बड़ है। पैसे घर में चोरी होना शुरू हो जाएंगे क्योंकि उसके लिए उसको पैसे चाहिए। जो माँ बाप एक कंट्रोल बजट देते हैं तो बच्चे का जब उसमें पूरा नहीं होता तो वो क्या करता है, पैसे कहां ना कहां से चुराता है। तो ये वो अलामत है जिसमें माँ बाप को क्या हो जाना चाहिए, चौकन्ना होना चाहिए कि मेरे बच्चे के साथ कुछ ना कुछ चीज ऐसी हो रही है जिससे मुझे क्या करना है, उसको बचाना है। तो ये जब चीज वालिदैन तवज्जो देंगे और स्टार्ट में अगर उन्होंने इसके लिए कोशिश कर ली तो यकीन जानिए अपने बच्चे को दुनिया में भी अपने लिए आंखों की ठंडक बना सकेंगे और उसके करियर के एतबार से, उसकी आखिरत के एतबार से भी वो दुरुस्त हो सकेगा। लेकिन माँ बाप को खुद अपने लिए वक्त नहीं है, अब तो अपने घर वाले और बच्चों के लिए क्या होता है, वो आते उस वक्त है जब पानी सर से ऊपर हो जाता है, तब रोते हैं, तब बोलते हैं कि हमारे बच्चों को कहां ले जाए। लेकिन उसको क्या हो जाती है, देर होती है, फिर बच्चा हर बुराई की तरफ इन्वॉल्व हो जाता है। इसीलिए अल्लाह के प्रॉफिट ने यह बात कही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि नशा जो है वो हर बुराई की जड़ है। यानी इंसान को बेशुमार बुराइयां किससे होती है, नशे के जरिए होती है। तो ये ऐसी चीज है जिसके लिए बड़ी तवज्जो देने की जरूरत है वालिदैन घर की सतह पर। सेकंड बात यह है कि आप देखिए कि इनकी आठवीं नौवीं की जो एज होती है ये गैंग एज होती है। अब इसमें बच्चा माँ बाप से ज्यादा दोस्तों की सुनता है, तो अब यहां माँ बाप ये बोलेंगे इसको दोस्त बनाओ, वो नहीं बनाएगा, वो उसको समझ में आएगा उसी को दोस्त बनाएगा। माँ बाप का यहां काम ये होता है कि उसके सामने सही और गलत दोस्ती का क्राइटेरिया रखे, अच्छे दोस्त की एग्जाम्पल दे इससे क्या उसने हासिल किया, बुरे दोस्त की एग्जाम्पल दे ताकि वो सही दोस्तों का इंतखाब कर ले। इसलिए कि उसने अगर गलत दोस्तों का इंतखाब किया तो वो बड़ी पावरफुल चीजें जो उसको क्या करती है, अपने साथ उस बुराई की तरफ ले जाती है। तो ये जो चीज है इसमें खास तौर पर हमको ये पेरेंट्स को तवज्जो देनी चाहिए। सेकंड जो है, हमारे यहाँ जो सिस्टम सोशल सिस्टम था, मोहल्ले में जो बड़े होते थे वो लोग मिलकर जब अपने गली में किसी को देखते थे बुराई करते हुए तो रोकते थे। लेकिन आज तो ऐसा हो गया कि कोई बड़ा अगर बच्चे को बोले तो हम माँ बाप उसको क्या करते हैं, डांटने को आते हैं कि तुमको कौन किसने काम बोलने के लिए। तो ये सूरत हाल ऐसी हो गई है कि हमें उसको अगर हमने दोबारा नहीं जिंदा किया तो बाहर बच्चा किन के साथ क्या करेगा हम नहीं बता सकते। और ये बात समझ लीजिए, मैंने दोस्तों की बात इसलिए कही कि अभी दो बच्चे अपने डिटॉक्सिफिकेशन के लिए आए थे नशे के लिए, तो उसमें वो बच्चे ने ये बताया कि मुझको हीरोइन की आदत थी और मेरे पास पैसे नहीं होते थे, तो वो जो बेचने वाले हैं वो ये कहते थे तुम तीन लोगों को लेकर आओ तुमको क्या कर देंगे, फ्री दे देंगे। तो आप समझ लीजिए कि वो फिर उन दोस्तों को उस तरफ क्या करता है, ले जाता है, क्योंकि वो उस नशे से नहीं बच सकता और उसके पास पैसे नहीं है। इसलिए बहुत जरूरी होता है ये देखना कि वो किन दोस्तों के साथ ये काम को अंजाम दे रहा है। अगर हमने ये यकीन जानिए नहीं तवज्जो दी तो ये मत समझिए कि कल उसका बच्चा है, हमारा बच्चा भी इस पे क्या हो सकता है, चला जा सकता है, हम खून के आंसू रोएंगे लेकिन अपने बच्चों को नहीं रोक सकते। तो ये सूरत हाल में क्या कोई समाज तरक्की कर सकता है, कोई देश विकास कर सकता है? तो ये
चीज के लिए जरूरी है कि हम नशे के इस एस्पेक्ट को समझें। दूसरी बात आप देखिए कि ये स्कूलों के बाहर छोटी छोटी जो सुपारी, छोटे छोटे जो मीठी गोलियां जो आती है, आप अगर उसका पूरा सर्वे देखें तो ये धीमे धीमे इंसान को क्या करते हैं, ये ऋतिक और इस तरह की जो दूसरी सुपारियां हैं ये आगे इंसान को क्या करते हैं, नशे की तरफ ले जाते हैं, क्योंकि उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता उसको आदत हो जाती है और उस तरह का टेस्ट लेने की। तो हमको ये बात पर भी ध्यान देना चाहिए। एक मजमूई तौर पर ये पूरी महाराष्ट्र सतह पर जो मुहिम मनाने का मकसद क्या है कि ये मसला सिर्फ किसी कम्युनिटी का नहीं बल्कि हमारे तमाम भारतीयों का ये मसला है, तमाम हिंदुस्तानियों का ये मसला है। तो हम मिलकर इसको किस तरह, जो लोग इस बुराई को फैलाने के लिए आगे बढ़ रहे हैं, तो क्या इस नेकी के लिए हम एक नहीं हो सकते? क्या हम इसके लिए समाज के अंदर एक जागृति नहीं पैदा कर सकते? क्या हम इसके लिए हुकूमत पर फोर्स नहीं पैदा कर सकते कि वो किस तरह इस नशे को प्रमोट करती है, जिससे वो जो हमारे देश के लिए भी खराबी का सबब है और पूरी इंसानियत को भी खराब करता है? तो इसके लिए भी एक पूरी मूवमेंट की जरूरत है। और ये काम सिर्फ रैलीज, सिर्फ जलसों से नहीं होगा, मोहल्ले मोहल्ले सतह पर, स्कूलों की सतह पर कंटिन्यू हमको जाकर ये काम करना होगा, तब जाकर हम आगे की जनरेशन को बचा सकते हैं। वो माहिरे नफ्सियात दूसरी जो है, जिसके कई मजामीन आते हैं, नाहिद दवे, वो ये बात कहती है कि देखिए आप इस नई जनरेशन को जो ट्रेंड का शिकार होकर नशा कर रही है, अगर आपने मुसलसल बार बार उनकी ब्रेन स्टॉर्मिंग नहीं की तो यकीन जानिए आज से 10 साल की बाद की जनरेशन वो होगी जिसको आप सोच नहीं सकते कि वो किस तरफ चले जाएगी। तो इसके लिए ये हर उस शख्स की जिम्मेदारी है जो उसके ताल्लुक से सिंसियर है, संजीदा है। दूसरी एक आखिर में ये बात आपके सामने कहूंगा कि देखिए बहुत सारी बात नशे के जीवन में आई। नशे में एक बात ये भी होती है कि आज जो नशा है, ये शराब, गुटखा या हम मुख्तलिफ नशे के नाम देखते हैं, ये भी एक नशा है। लेकिन आज की नई जो जनरेशन, जिसको हम आई जनरेशन बोलते हैं, इसके अंदर गैजेट्स एक बड़ा नशा है। और आप समझ लीजिए कि जिस तरह दूसरे नशे हमारे जहन को ख़राब करते हैं, उसी तरह ये नशा भी इंसानी जहन को ख़राब करता है। इसका अंदाज़ा ये कीजिए कि ये जो पबजी गेम्स है, अभी हमने एक साइकेट्रिस्ट का लेक्चर रखा था, उसने ये बात बताई कि साइकेट्रिस्ट ने अपनी लिस्ट में, नशे की लिस्ट में, अब व्हाट्सएप क्रेविंग और गैजेट्स, ये इसमें फेसबुक, इंस्टाग्राम, दूसरे जितनी सब चीजें हम जो इस्तेमाल करते हैं उसको शामिल कर लिया है। डिटॉक्सिफिकेशन सेंटर्स जो पहले यूरोप में हुआ करते थे, अब बंबई और बैंगलोर और दूसरी जगह पर क्या हुए हैं, खुले हैं, क्योंकि उसका भी इलाज करना पड़ रहा है। और वो कितना हार्मफुल है आप अंदाजा कर सकते हैं कि एक बच्चा रात में, हम बोलते हैं सोता नहीं है, तो आप देखिए होता क्या है, जब वो गेम खेल रहा होता है तो 100 गामा जो ब्रेन में वेव्स उसको दरकार होती है, और हमारे को जो नींद आती है वो 4 हर्ट्ज पे आती है, और 100 हर्ट्ज पर वो क्या कर रहा होता है, ब्रेन का इस्तेमाल कर रहा होता है। अब 100 से 4 हर्ट्ज पे आकर उसको सोना है, तो ऐसा है समझ लीजिए कि आप 150 की स्पीड से गाड़ी चला रहे हो और क्या कर दो, अचानक स्विच ऑफ कर दो, क्या होगा? तो उसके नतीजे में ये बता रहे हैं कि 35 से 40 साल की एज में ब्रेन ट्यूमर से लेके दूसरी बीमारियां हो रही है, आंखों के कैंसर हो रहे हैं, लेकिन इस तरफ भी हमारी तवज्जो नहीं है। हम कभी कभी नीचे बच्चों को रोकने से कि वो बुरी सोबत करके नशा करे जाएगा, खुद हम घर में उसको क्या कर देते हैं, वो नशा दे देते हैं। तो जरूरत इस बात की है कि हम अपने बच्चे को बचाने के लिए जहां पेरेंट ये तवज्जो दें, वहीं आखिर में एक और तरीका भी है जिससे आप हम अपने बच्चों को बचा सकते हैं। हम कम से कम हफ्ते में एक बार उसको कैंसर हॉस्पिटल की विजिट कराएं। होता क्या है मालूम है कि इंसान है ना, लाइफ आफ्टर डेथ, मरने के बाद जवाब देना, ऐसा लगता है कि ये अभी बूढ़ों की बात है, अभी तो मुझे बहुत उम्र है। उसको जब आप कैंसर हॉस्पिटल में ले जाएंगे, वहाँ वो देखेगा कि यहाँ कैंसर होता है, इसकी पूरी लाइफ किस तरह ख़राब होती है, तो वो देखना भी लोगों पर क्या कर देता है, असर करता है। और सेकेंड ये काम करना चाहिए कि उसको समाज के अंदर, चूंकि उसके अंदर इस प्यूबर्टी एज में जितनी एनर्जी होती है, उस एनर्जी का डाइवर्शन आप सही नहीं दोगे ना, तो नशे की तरफ चला जाएगा। उसके लिए जरूरत क्या है कि उसको कोई ना कोई इंसानों से रिलेटेड सामाजिक काम में जोड़िए, खुद कोई अच्छी ऑर्गेनाइजेशन में जोड़िए,
नहीं जोड़ सकते हैं तो खुद माँ बाप हफ्ते में एक बार किसी स्लम के अंदर ले जाकर वहां लोग कैसी जिंदगी गुजारते हैं, उसकी कैसी मदद करनी चाहिए, ये डॉक्यूमेंट उसका बढ़ाइए। देखिए वो डॉक्यूमेंट चाहता है, खुशी चाहता है, तो उसको खुशी का ये दायरा आप देंगे तो वो उस दायरे से अपने आप को कर सकेगा, उस एंगल से बचा सकेगा। तो मेरे मौजूद बहनों और भाइयों, अगर हम सब चाहते हैं कि खुद हमारा घर भी उस नशे से बचे, तो ये समझ लीजिए कि हमको ये नहीं सोचना चाहिए कि आज मेरा बच्चा उसमें नहीं है, आज नहीं है तो समझ लीजिए कल हमारा बच्चा भी वो कर सकता है। वो मिसाल देकर अपनी बात खत्म करता हूँ कि देखिए कभी कभी इंसान क्या सोचता है कि अरे भाई मेरे घर में ये नहीं हो रहा है, लेकिन इतना समझ लीजिए कि अगर किसी दूसरे के घर में भी हो रहा है तो आप ये फीलिंग रखिए कि वो मेरा बच्चा है, उसको भी अगर कोई तकलीफ हो रही है तो मैं उसको सही करूँ ताकि हमारा मोहल्ला सही हो, हमारा समाज सही हो और हमारा देश सही हो। उसके जरिए ही चाहे वो किसी भी कम्युनिटी का हो, ये दर्द अगर हर कोई रखेगा तो हम एक दूसरे को बचाने में क्या हो जाएंगे, कामयाब हो जाएंगे। और अगर हमने सिर्फ ये सोचा कि मेरा नहीं है तो नहीं हो सकेंगे। तो वो मैं मिसाल दूं कि जिस तरह वो बात आती है कि जहाज में एक लोग नीचे रहते हैं एक ऊपर रहते हैं, तो अब ऊपर वालों को बार बार जो नीचे वालों को ऊपर पानी लेने जाना पड़ता था ऊपर, तो वो सोचते हैं कि पानी लेने से अच्छा इसमें क्या कर दो, होली कर दो। तब ऊपर वाले ये सोचे कि हमारा क्या उससे लेना देना है, तो क्या वो जहाज डूबेगा नहीं, वो भी डूब जाएंगे, हम भी डूब जाएंगे, हमारा देश भी डूब जाएगा। इसलिए जरूरत इस बात की है कि हम सब मिलकर ये अहद करें कि यहां से उठने के बाद मैं अपने पड़ोसी, अपने घर, अपने मोहल्ले पर एक कोशिश करूंगा, एक मूवमेंट चलाऊंगा कि नशे से क्या कर सकूं, बचा सकूं। जो लोग बुराइयों के सौदागर है वो लोग तो इतने खुलेआम कर रहे हैं, जो लोग नेकियों के सौदागर हैं वो क्या रोशनी फैलाने के लिए अपनी तमाम तवानाई नहीं लगा सकते। अगर हम ये लगाएंगे तो अल्लाह भी हमारी मदद करेगा और अच्छे लोग जब जमा होंगे तो हम इंशाअल्लाह इसका मुकाबला कर सकते हैं और हमारे इस हिंदुस्तान में इस नशा मुक्त हिंदुस्तान बनाने की तरफ हम आगे बढ़ सकते हैं। वाफिर तवाना अलहमदुलिल्लाह।